أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما على بقية الله في العالمين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم على الأعداء أجمعين. ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں مبارک شعبان کی مبارکباد اور ذاتی خدمت میں پیش کرتے ہیں خدا رب العالمین کی بارگاہ میں، جہاں معصومین علیہ السلام کے واسطے سے محسوس ہوا ہے. خدا رب العالمین اس مصیبت سے جلد از جلد سب کو نجات عطا فرمائے، اور ہمارے ایمان کو سکون جلد از جلد ہو، کہ خدا رب العالمین نے انہیں کو ساری مشکلات کے حل کرنے کا ذریعہ قرار دیا ہے. اور اس وقت جو بھی کائنات میں روزی رزق حیات مل رہی ہے، مسلمان میں وقت کے ذریعے سے مل رہی ہے، اور جو بھی بلائیں دور ہوگی وہ امام وقت کے تبسر سے دور ہوگی. زیادہ ان دنوں ہماری زیادہ ذمہ داری کہ زیادہ زیادہ اپنے امامت سے تبسر کریں، ان کی بارگاہ میں حاضری دیں، ان سے استغاثہ کریں، اور خدا کی بارگاہ میں اہل بیت المسلم کا واسطہ دے کر کے، گڑ گڑا کر کے اپنے امام کے ظہور کی دعا کریں، تاکہ ظہور جلد از ہو جائے اور اس حالی پریشانیاں جلد از جلد دنیا سے دور ہو جائیں. اجر گرامی، اگر ہم اپنی زندگی کا مقصد پورا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں عبادت خدا کرنا چاہیے. اگر کوئی شخص کوئی گھر بناتا ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ گھر بن جائے، تعمیر ہو جائے تو اس میں رہنے لگے. اگر کوئی شخص کسی بچے کو تعلیم دیتا ہے تو اس کا مقصد ہوتا ہے کہ بچہ پڑھ لے، تعلیم یافتہ ہو جائے، باصلاحیت ہو جائے. جب یہ مقصد پورا ہو جاتا ہے تو آدمی کی زحمتیں سوارت ہو جاتی ہیں، اور جو کچھ نے کیا ہے وہ سب اس کا مقصد پورا ہو جاتا ہے. خدا بند عالم نے انسانوں کو پیدا کیا، وما خلقت الانس والجن والانس الا ليعبدون. ہم نے انسانوں کو اور جناتوں کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے لیے. لہذا تمام انسانوں کی اور جناتوں کی خلقت کا مقصد خدا بند عالم کی عبادت ہے. عبادت خدا بند متعال بغیر معرفت خدا کے ممکن نہیں ہے. ہم اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں، ہم اس کا پہلا مان رہے ہیں، جس کی بات پر عمل کرنا چاہتے ہیں. ضروری ہے کہ ہم اس کی معرفت رکھیں، اس کو پہچانتے ہیں. بغیر معرفت کے عبادت ممکن نہیں ہے. عبادت خدا بغیر معرفت خدا کے ممکن نہیں ہے. امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے صحابی جناب عبداللہ سوالی، یہ وہی آپ جناب عبداللہ سوالی ہیں جن کی دعا سحر مشہور ہے، جو انشاءاللہ آنے والے ماہ برکہ رمضان میں پڑھیں گے. امام اپنے صحابی خاص سے فرمایا، اس روایت کو غور سے سنیں اور یہ بات ذہن عالی میں محفوظ رکھیں. ہمارے امام جو باتیں بیان کرتے ہیں وہ کسی خاص گروہ سے، کسی خاص فرقے سے،
और कुछ खास लोगों से मखसूस नहीं होती है। उनकी ज़बान मुबारक पर जो जुमले आते हैं ये हकीकतें होती हैं जो खुदा की मर्जी की तर्जुमा होती हैं, और जो ये बयान करते हैं बस वही हक होता है, इसके अलावा कुछ और हक की बात नहीं होती। लिहाजा हमारे इमामों की बातें सिर्फ हम शियों पर या उनके मानने वालों पर हुज्जत नहीं है, बल्कि ये पूरी कायनात पर हुज्जत है, क्योंकि सिर्फ यही हजरात अकेले वो हैं जो ज़मीन पर खुदा के नुमाइंदे हैं। इन्हीं को खुदा ने हुज्जत करार दिया है और इन्हीं को अपने अपने घर में आने का दरवाजा करार दिया है। दलन की जमाने वारा से निकलने वाले जुमले हकीकत है और सबके लिए हकीकत है, एक दूसरे के लिए नहीं। ये मसला वो नहीं है कि हम फिक्र में किस पर अमल करें और किस पर अमल करें, यह मसला अकीदे का है, और इस अकीदे में इमाम वक्त की जबान से निकले हुए जुमले हकीकत रखते हैं और सबके लिए हकीकत रखते हैं। और फरमाए इमाम क्या फरमाते कि मार्फत है खुदा बंद मुताल क्या है। इमाम अपने साहबी जनाब अब्दुलसुमारी फरमाया यकीनन खुदा बंद आलम की इबादत बस वही करता है जो उसकी मार्फत रखता है, और जो खुदा की मार्फत के बगैर उसकी इबादत करता है उसकी इबादत हैरानी और गुमराही के अलावा कुछ और नहीं है। यानी इबादत का मतलब खुदा से कुर्बत है। अगर हम मार्फत के साथ खुदा की इबादत कर रहे हैं तो ये इबादत कुर्बत खुदा का सबब है, लेकिन अगर हम मार्फत खुदा के बगैर इबादत खुदा कर रहे हैं तो ये कुर्बत खुदा का सबब नहीं है। यानी हम चल तो रहे हैं लेकिन हमारे कोई मंजिल हमारा कोई मकसद मुहैया नहीं है, हम हैरान परेशान हैं, चले तो जा रहे हैं लेकिन हमारा कोई मकसद कोई हदफ मुहैया नहीं है, हम कभी भी किसी मंजिल तक नहीं पहुँचेंगे। लिहाजा मार्फत खुदा के बगैर इबादत खुदा मुमकिन नहीं है, और इबादत खुदा सिर्फ वो करता है जो खुदा को पहचानता है। अबू हमज़ा सोमाली ने इमाम मोहम्मद बाकर साहब खिदमत पेश किया, मौला वो मार्फत खुदा क्या जिसकी आप बात फरमा रहे हैं। इमाम ने फरमाया कि मार्फत खुदा जो है ये पांच चीज़ों पर मुश्तमिल है। इस पर आप गौर करें कि मार्फत खुदा पांच चीज़ों पर मुश्तमिल है, जो इन पांच चीज़ों का अकीदा रखता है और उस पर अमल करता है वो खुदा की मार्फत रखता है, और जो इन पांच चीज़ों को नहीं तस्लीम करता उसके पास खुदा की मार्फत नहीं है। फरमाया सबसे पहले खुदा की तस्दीक करना, यानी यकीन रखना खुदा मौजूद है, एक है, अकेला, उसका कोई शरीक नहीं है। इस मार्फत का दूसरा हिस्सा उसके रसूल की तस्दीक करना, यानी खुदा मंद आलम ने हमारी हिदायत के लिए, इंसानों की हिदायत के लिए रसूल भेजा है, ये रसूल हमारी हिदायत के लिए। अगर हम रसूल की रिसालत पर अकीदा नहीं रखते तो हमें खुदा की वहदानियत पर और उसके वजूद पर अकीदा हमारा नहीं है। तो सबसे बात खुदा के वजूद की तस्दीक करना, खुदा मौजूद है, और दूसरे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की तस्दीक करना, तीसरे अली अलैहिस्सलाम की इमामत और विलायत को कबूल करना। ये रसूल खुदा के बाद अली अलैहिस्सलाम इमाम है और वही लोगों के सरपरस्त हैं, वही लोगों के वली हैं। चौथे अइम्मे मासूमीन अइम्मे हुदा अलैहिस्सलाम की इमामत को तस्लीम करना, और पांचवें उनके दुश्मनों से बराअत करना। उसके माफरमत इस तरह खुदा की मार्फत हासिल होती है। इसमें आप खाले गौर करें ये दोनों चीज़ें कैसे एक दूसरे से मरबूत हैं। मसला सिर्फ अकीदे का नहीं है, मसला उस हकीकत का है जो रिवायत में पोशीदा है। अगर हम खुदा की वजूद की तस्दीक करते हैं लेकिन रसूल को नहीं मानते, रसूल को मानते हैं अली को नहीं मानते, अली को मानते हैं बाकी इमामों को नहीं मानते, बाकी इमामों को मानते हैं उनके दुश्मनों से इजहारे बरात नहीं करते, तो ये मार्फत मुकम्मल नहीं। आप गौर करें और खुदा तौफीक दस करने की, खुदा की मार्फत बगैर रसूल खुदा की मार्फत के मुकम्मल नहीं, उसकी वजह क्या है।
वजह यह है कि वो खुदा जिसने इंसानों को पैदा किया और इंसानों को अक्ल दी, शऊर दिया, इख्तियार दिया, उनके लिए जन्नत और जहन्नम को मुअय्यन किया, उनके लिए कुछ चीजों को हलाल किया, कुछ चीजों को हराम किया, अगर खुदा बंदे आलम ने इंसानों के लिए सारी दुनिया पैदा की और इंसानों के खातिर जन्नत और जहन्नम बनाया, तो क्या ये जरूरी नहीं कि खुदा बंदे आलम कुछ लोगों को भेजे जो ये बताए कि वो कौन सी चीजें हैं जो तुम्हें जन्नत तरफ ले जाने वाली है, वो कौन सी बातें हैं जो तुमको जहन्नम तरफ ले जाने वाली है, वो कौन सी चीजें जो हलाल है, वो कौन सी चीजें जो हराम है। अगर इन चीजों को इत्तला ना हो और कल ये इंसान मैदान कयामत में खड़ा हो और उससे पूछा जाए कि तुमने इन चीजों पर अमल क्यों किया और उन चीजों की तरह कशी अख्तियार नहीं की, और इंसान ये जवाब दे कि मुझे पता नहीं था, मुझे इल्म नहीं था, तो क्या ये इंसानी हुज्जत वहां पर तमाम नहीं होगी? खुदा फरमाता है हुज्जत बालावा अल्लाह के पास है, यानी सब पर अल्लाह की हुज्जत है, अल्लाह पर किसी की हुज्जत नहीं है। आप वो करें ये तौहीद का निजाम जिसने इंसान को पैदा किया और उसमें इतनी सलाहियतें दी, इतनी चीजें दी, अक्ल दी, शऊर दी, ख्वाहिशात दी, नफ्स अम्मारा दिया, इन तमाम चीजों का मजमूआ इंसान को बनाया और उसके बाद इंसान के लिए रोज़े क़यामत करार दिया, हिसाब व किताब करार दिया, जज़ा व सज़ा करार दी, लेकिन उसने उन चीजों को बयान नहीं किया कि तुम्हारे लिए फायदे की चीजें क्या है, नुकसान की चीजें क्या है, सवाब की चीजें क्या है, अजाब की चीजें क्या है। तो क्या ये खुदा वाकई खुदा कहलाएगा? नहीं। खुदा की खुदाई उस वक्त मुकम्मल होगी जब उसने इंसान को पैदा किया, उसके साथ रसूल को भी भेजे, रसूल को भेजे ताकि आने के बाद रसूल लोगों को बताएं कि अल्लाह का मंशा तुमसे क्या है, अल्लाह तुमसे क्या चाहता है, अल्लाह की गरज क्या है, अल्लाह किन बातों से नाराज होता है, अल्लाह किन बातों से खुश होता है, अल्लाह की मर्जी किन बातों में है, अल्लाह की नाराजगी किन बातों में है, सवाब किन बातों में है, अकाब किन बातों में है, ये चीज कौन बयान करेगा? खुदा तो आसमान से उतर के आ नहीं सकता, इसलिए कि वो जिस्म नहीं है, लोगों के दरमियान आ नहीं सकता, ज्यादा जरूरी है उसके कोई नुमाइंदे हो जो लोगों तक उसकी खुशी पहुंचाए, उसका उसकी नाराजगी पहुंचाए, उसका हलाल पहुंचाए, उसका हराम पहुंचाए। इसलिए तौहीद उस वक्त मुकम्मल होती है जब रिसालत का अकीदा होता है। यह अकीदा रिसालत तकमील तौहीद है। जो रिसालत का अकीदा नहीं रखता वो ऐसे खुदा को मानता है जिसने सारी नेमतें तो रख दी हैं लेकिन उनके इस्तेमाल का तरीका नहीं बताया। उसने पूरा दस्तरखान बिछा दिया है, सारी नेमतें रख दी हैं, लेकिन न उनके खाने का तरीका बताया, न उनके इस्तेमाल का तरीका बताया, तो लोग ऐसे मेजबान को क्या कहेंगे? आदमी को पूरा सजा सजाया घर दे दिया है लेकिन कुछ नहीं बताया क्या करना है, और कल पूछना भी है। सजा सजाया घर दिया, सजा सजाया दस्तरखान दिया, और कल पूछा भी जाएगा कि तुमने फुला चीज क्यों खाई और क्यों चीज क्यों नहीं खाई। तो क्या ये सवाल नहीं होगा कि अगर यही पूछना था, यही दरियाफ्त करना था, तो हमको पहले से बता देना चाहिए था। इस बिना पर तौहीद उस वक्त मुकम्मल होती है जब रिसालत आती है। रिसालत के बाद अली अलैहिस्सलाम की विलायत जरूरी है। क्यों जरूरी है? इसलिए कि जिस रसूल ने इस दीन को शुरू किया, तबलीग दीन शुरू की, तो रोजे अव्वल से इस तबलीग के राह में पैगंबर को फूल नहीं मिले, हार नहीं मिले, हौसला अफजाई नहीं हुई, बल्कि शुरू से कांटे बिछाए गए, पत्थर फेंके गए, मुश्किलात ईजाद की गई, पैगंबर के कत्ल की साजिशें की गई, और जब पैगंबर मदीने आ गए तब भी जंग की तैयारी की गई। तो आप सब करता है, अगर कोई शख्स बड़ी मेहनत से, बड़ी मशक्कत से कोई मकान तामीर करे और ये मकान रोज अव्वल से दुश्मनों के हमलों की इज्जत पर हो, लोग उसकी बुनियादों को ऊपर ना आने दें,
दीवारों को खड़ा होने दे, घर तामीर करने दे, जब हो तो कुछ तो गिरा दे, मुश्किलें ईजाद करें। और ये घर बनाने वाला बड़ी मुश्किल से, बड़ी मेहनत से, बड़ी मशक्कत से घर तामीर कर ले जाए, मुकम्मल कर ले जाए, और उसको ये मालूम हो कि अभी भी इस घर के दुश्मन मौजूद हैं, जिनको ये घर एक आंख नहीं भाता, ये घर को मुनहदिम करने के दर पे है, इनको मौका मिले तो इस घर को उड़ा दे। तो ऐसी सूरत में जो इतनी मशक्कत से, इतनी मेहनत से घर बनाया गया हो, जिसकी तामीर में खून पसीना एक किया गया हो और दुश्मनों के हमले की इज्जत पर हो, तो क्या मुनासिब है इस मेहनत से घर बनाने वाला, खून पसीने की तामीर करने वाला इस घर को ऐसे ही छोड़ के चला जाएगा, उसका कोई मुहाफिज, उसका कोई निगरा मुहैया नहीं करेगा? अगर कोई मुहैया ना करे तो कहेंगे बनाने वाला बनाने में संजीदा नहीं था, इसको खाली घर बनाने की फिक्र थी, इसकी हिफाजत की, तामीर की हिफाजत की फिक्र नहीं थी। तो जब इसकी हिफाजत की फिक्र नहीं थी तो क्यों इतनी मेहनत की, क्यों मशक्कत की? जब इसको एक दिन गिर ही आना था तो उसको तामीर करने की क्या जरूरत थी? लेकिन अगर तामीर में वक्त लगा है, मेहनत की है, मशक्कत की है, बातें की हैं, तो उसकी हिफाजत में इंतजाम होना चाहिए। इस बिना के ऊपर रसालत उस वक्त मुकम्मल होगी जब अपनी जिंदगी में, अपनी जिंदगी में उस घर का एक मुहाफिज बना के जाए। इस मुहाफिज का नाम इमामत है, जो अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शक्ल में रसूल खुदा ने उम्मत के हवाले की है। एक मरतबा उस रास्ते में ट्रेन में एक शख्स से मुलाकात हुई, रात का वक्त था। सरपा मामा देख के पूछे, आप कौन है? मैंने कहा मैं मुसलमान का शिया है। कहा मैं शिया हूं। कहीं बताए आप में और सुन्नत में क्या फर्क है? मेरे पास वक्त बहुत कम है, अगर आप थोड़े से वक्त में इस शख्स को बता सकते हैं तो आप मुझे बता दें। मैंने सिर्फ उससे इतना अर्ज किया कि आप ये बताएं, आपका कोई ना कोई कारखाना होगा, कोई ना कोई कारोबार होगा। कह जी हाँ, मेरा कारखाना है, मेरा कारोबार है। आपने बड़ी मेहनत मशक्कत से तैयार करके तैयार किया। मैंने ये बताएं, अगर आप जिस मेहनत से मशक्कत से कारखाना या कारोबार लगाया, अगर आप कुछ दिनों के लिए बम्बई से बाहर जा रहे हो और इस कारखाने से दूर जा रहे हो कुछ दिनों के लिए, तो क्या आप कारखाना ऐसे ही छोड़ के जाएंगे या अपनी मौजूदगी में किसी को उसका जिम्मेदार करार दे के जाएंगे? आप क्या करेंगे? जिस कारखाने में आपने खून पसीना लगाया, मेहनत की है, अगर आप कुछ दिनों के लिए छोड़ के जा रहे हैं, तो क्या आप उस कारखाने को मजदूरों के हवाले करके जाएंगे, उनके रहम करम पर छोड़ के जाएंगे, या उसके लिए कोई ना कोई आदमी अपनी तरफ से मुहैया करके जाएंगे? कहने लगे मैं जरूर मुहैया करके जाऊंगा, मैं कैसे कारखाने को बगैर किसी आदमी के, बगैर किसी नुमाइंदे के, बगैर मुहाफिज को छोड़ दूं? मैं जरूर मुहैया करके जाऊंगा, मैं बगैर मुहैया किए जाऊंगा नहीं। मैंने कहा फर्क हम में और दूसरों में यही है, हम शिया इस बात के कायल हैं कि पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में दीन इस्लाम का मुहाफिज अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम को करार दिया, वो दीन का मुहाफिज बना के गए अपनी जिंदगी में। दूसरे लोग इस बात के कायल हैं, पैगंबर दीन इस्लाम की इमारत लोगों के रहम करम पर छोड़ के चले गए। तो ये इमामत का अकीदा तकबीर नबूवत है, वही नबी नबी है जो अपनी जिंदगी में अपने वसी को मुहैया करके जाए। लिहाजा इमाम रसालत की तकमील के लिए इमामत जरूरी है। और चूंकि ये सिलसिला है दीन, और ये इमारत दीन सुबह कयामत तक बाकी रहने वाली है, ये चंद दिनों की, चंद सदियों की नहीं है, बल्कि इसका सिलसिला सुबह कयामत तक बाकी रहने वाला है। जब सुबह कयामत तक बाकी रहने वाला है तो उसके मुहाफिजीन भी ऐसे होना चाहिए जो सुबह कयामत तक बाकी रहने वाले हों। अगर इमारत सुबह कयामत तक बाकी रहने वाली है तो मुहाफिजीन भी सुबह कयामत तक बाकी रहने वाले हों। इन मुहाफिजीन को जो सुबह कयामत तक दीन इस्लाम की शरीयत पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत कर रहे हैं, इनको अइमे मासूमीन से ताबीर किया जाता है, जिनकी पहली कड़ी हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम है और जिनकी आखिरी कड़ी हजरत हुज्जत इब्ने अल-अस्करी सलावतुल्लाह सलामुहु अलैह। अब आप बात करें, चार चीजें हुई,
तौहीद, अरफत खुदा के लिए तौहीद की तस्दीक, रसालत की तस्दीक, इमामत की तस्दीक और एम मासूमीन की इमामत की तस्दीक। अब आप गौर फरमाएं, वो घर जो इतनी मेहनतों से बनाया गया हो और जिसकी हिफाजत में उन्होंने काम किया हो और उसके दुश्मन मौजूद हो जो हर कदम पर उसको विस्मार करने के लिए तैयार हो, हर कदम उसको बर्बाद करने के लिए तैयार हो, तो आया इन दुश्मनों से होशियार रहना या इन दुश्मनों से दूरी बना के रखना जिम्मेदारी है या नहीं? अगर किसी को इस इमारत से मोहब्बत है तो यकीनन उन दुश्मनों से दूरी बनाए रखेगा जो इमारत के दुश्मन है और इमारत को विस्मार करते चले जा रहे हैं। इसी का नाम है कि उन लोगों से बरात करना जो दीन के दुश्मन है। हमारी दुश्मनी किसी से नहीं है, हमारी जाती दुश्मनी किसी से नहीं है, हम उन्हीं लोगों से बरात का इजहार करते हैं जो दीन इस्लाम के दुश्मन है, हम उन्हीं से बरात का इजहार करते हैं जो शरीयत के दुश्मन है, हम उन्हीं से बरात का इजहार करते हैं जो इमामत और विलायत के दुश्मन है। आप गौर करें तो ये इमामत जरूरी है और इस मारिफत के सिलसिले में आखिरी कड़ी हजरत हुज्जत इब्ने हसन अस्करी सलावतुल्लाह सलाम अलैहि की साथ है। ये मारिफत इस्मत इमाम हमारे वक्त के इमाम हजरत हुज्जत इब्ने हसन अस्करी सलावतुल्लाह सलाम अलैहि है, वो इस वक्त दीन के मुहाफिज हैं और दीन की हिफाजत कर रहे हैं। अगर आज वो दीन की हिफाजत न कर रहे होते तो दीन मिट गया। वो गैबत में जरूर है लेकिन गफलत में नहीं है। हम उनको नहीं देख पा रहे हैं, वो हमको देख रहे हैं। वो दीन की हिफाजत कर रहे हैं, कदम कदम पर हिफाजत कर रहे हैं। अलबत्ता उनका मिजाज हमारा जैसा मिजाज नहीं है कि एक हिफाजत करके एक काम करके पेपर में तस्वीर छपवाएं, अखबारात में दे, सोशल मीडिया में आए। क्यों? इसलिए जो खुदा के लिए काम करता है उसको दूसरों की तारीफ की फिक्र नहीं होती, और जो दूसरों की तारीफ के लिए काम करता है उसको खुदा की फिक्र नहीं होती। सारा काम का दारोमदार नीयतों पर है। अगर हम ये काम कर रहे हैं कि हमारी तस्वीर छपे, सोशल मीडिया में हम आए, तो हमने जिस काम के लिए काम किया वो मिल गया। अब हम खुदा से किस चीज का मुतालबा करें? हमने खुदा के लिए किया ही क्या? और ये कहना कि हमने सोशल मीडिया के लिए भी काम किया है, खुदा के लिए भी काम किया है, खुदा कहता है मैं बेहतरीन शरीक हूं, मैं सिर्फ उस अमल को कबूल करता हूं जो 100% मेरे लिए अंजाम दिया जाए। अगर कोई अमल ऐसा है जो 99% मेरे लिए हो और 1% कोई दूसरा शरीक हो तो मैं बेहतरीन शरीक हूं, मैं 99% भी उस दूसरे को दे देता हूं। लिहाजा इस दौर में इमाम वक्त अलैहि सलाम हमारे हुज्जत इब्ने हसन की सलातुल्लाह, हमें उनका इंतजार करना चाहिए। अगर हम उनका इंतजार कर रहे हैं और उनसे करीब हो रहे हैं तो करीब होने का मतलब उनके रास्ते पर चलना, उनके मिशन पर चलना, उनके अखलाक को अख्तियार करना, उनके किरदार को अख्तियार करना। हमें अगर खुदा से करीब होना है तो जिस तरह से हमें उन चीजों की मार्फत जरूरी है जो खुदा को पसंद है ताकि उस पर अमल कर सके, और उन चीजों की मार्फत जरूरी है जो खुदा को नापसंद है चाहे हम उससे दूरी अख्तियार कर सके, उसी तरह से अगर इमाम से करीब होना चाहते हैं तो हमें उन चीजों की मारिफत जरूरी है जो इमाम को पसंद है और उन चीजों से दूर रहने की जरूरत है जो इमाम को नापसंद है। आज हम इस दौर में अगर इमाम से करीब होना चाहते हैं तो इमाम हमसे सिर्फ नमाज नहीं चाहते, इमाम नमाज अव्वल वक्त चाहते हैं। इमाम सलाम की रवायत है कि उस शख्स पर खुदा की लानत है जो सुबह की नमाज इतनी देर में पढ़े कि आसमान के सितारे गायब हो जाएं और मगरिब की नमाज इतनी ताखीर से करे
कि आसमान को सितारे जाहिर हो जाए। तो इमाम सिर्फ हमसे नमाज़े सुबह या नमाज़े मगरिब नहीं चाहते, इमाम की पसंद ये कि हम नमाज़े सुबह अव्वले वक्त पढ़े और नमाज़े मगरिब अव्वले वक्त पढ़े। लेकिन अगर हमारा मिजाज ये है कि हम जब रात को सोते हैं तो ये पूछते हैं कि सूरज कब निकलेगा, और जब रात आती है तो पूछते हैं मगरिब की नमाज कज़ा कब होगी। इमाम अव्वल वक्त की बात करते हैं, हम आखिर वक्त की बात करते हैं। अगर हमें इमाम से करीब होना है तो हमें उनकी पसंद पर अमल करना है, यानी नमाज न सिर्फ पढ़ना है बल्कि अव्वल वक्त पढ़ना है। सुबह की नमाज सितारे डूबने से पहले और मगरिब की नमाज सितारे निकलने से पहले, अव्वल वक्त नमाज। और सबसे बड़ा फायदा अव्वल वक्त नमाज पढ़ने के लिए है कि जिस तरह से इमाम अव्वल वक्त नमाज पढ़ते हैं, हमें भी इमाम के साथ अव्वल वक्त नमाज पढ़ने वालों में शुमार किया जाएगा। अगर हम कुर्बत खुदा चाहते हैं तो इमाम ने क्या फरमाया कुर्बत खुदा के लिए? हम इमाम से करीब होना चाहते हैं, कैसे करीब होना चाहें? सिर्फ जबान से नहीं। अली इब्ने महज़ियार ने जब इमाम की खिदमत में हाजिरी दी और 20-22 मरतबा हज पर आ चुके थे और इमाम से मुलाकात नहीं, जब आखिरी मरतबा इमाम उनको शरफ मुलाकात अदा फरमाया और इमाम खिदमत हाजिर हुए, तो इमाम ने अली इब्ने महज़ियार से फरमाया, अबी महज़ियार, हम बहुत दिन से तुम्हारा इंतजार कर रहे थे, तुम अब तक क्यों नहीं आए? कहा मौला, मैं तो हर साल हज करने आता था, आपकी तरफ से रास्ता नहीं मिलता था। क्या फर्क, क्या कहा? हम तुमको नहीं बुला रहे थे, कभी तुमने सोचा हमने तुमने क्यों नहीं बुलाया? हमने इसलिए तुमको नहीं बुलाया कि तुमने माल की कसरत इकट्ठा कर ली, तुम्हारे दिल में माल की मोहब्बत बहुत ज्यादा है, तुम माल पर माल दौलत पर दौलत इकट्ठा करने जा रहे हो, और दूसरे तुमने रिश्तेदारों से ताल्लुकात छोड़ दिए हैं। तीन बातें हैं फरमाई, एक जिसने हमको तुम्हें इस वक्त वक्त आने की इजाजत नहीं दी, एक माल की मोहब्बत, तुम सरमाए पर सरमाए इकट्ठा करते चले जा रहे हो, दूसरे तुमने सिले रहम तोड़ दिया, अत रहम कर रहे हो, और तीसरे तुम गरीबों के साथ तकब्बुस से अगर से पेश आते हो। उसके बाद हमसे कहते हम तुमने मुलाकात पे शरफ क्यों नहीं देते? गौर तो करो, कसरत अमवाल, फते रहम और गरीबों के साथ अकड़ के पेश आते। अगर आज ये चीजें हमारे पास हैं, हम रोजाना माल पर माल इजाफा करते चले जा रहे हैं, रिश्तेदारियों को तोड़ रहे हैं, गरीबों के साथ अकड़ के पेश आ रहे हैं, तो हम खुद इमाम की राह मुलाकात के राह में रुकावट ईजाद कर रहे हैं। उसके बाद इमाम ने फरमाया, देखो मैं जरूरत नहीं है, लेकिन अगर तुम में कुछ लोग ऐसे न होते जो एक दूसरे के इस्तग़फ़ार कर रहे होते तो हमें तुम्हारी मुलाकात की जरूरत नहीं थी। यानी वो चीजें जो इमाम को पसंद है वो हमारा एक दूसरे इस्तग़फ़ार करना, एक दूसरे के लिए मग़फ़रत की दुआ करना। जब एक बरादर मोमिन दूसरे बरादर मोमिन के लिए इस्तग़फ़ार करेगा, यानी खुदा की बारगाह परवरदिगार इसको माफ कर दे, इससे गलतियां हो गई हैं, इससे खताएं हो गई हैं, तो जब वो खुदा की बारगाह में अपने बरादर मोमिन की गलती की माफी मांगेगा तो क्या खुद उसका नफ्स को ये दावत नहीं देगा, तुम भी तो अपने बरादर मोमिन को माफ कर दो? अगर तुम खुदा से माफी का मुतालबा कर रहे हो तो तुम भी तो अपने बरादर मोमिन को माफ करो। आज के दौर में अगर हम इमाम से करीब होना चाहते हैं तो हमारी जिम्मेदारी है हम उन बातों पर अमल करें जो इमाम ने उनसे फरमाई है। और अगर हम ऐसे इमाम का इंतजार कर रहे हैं तो हमें आमादा होना पड़ेगा, यह आमादगी जबानी नहीं बल्कि अमली होना चाहिए, ऐसी कि हमारी जिंदगी का रंग इमाम के रंग से मिले और उस रास्ते पर चले जो इमाम को पसंद है। फिर अर्ज कर रहा हूं, कुर्बत इमाम का मतलब ये कि इमाम के रंग पर चलना, उनमें एक बात यह कि नमाज न सिर्फ पढ़ना बल्कि अव्वल वक्त पढ़ना, खासकर सुबह की नमाज
अव्वल वक्त सितारे डूबने से पहले, मगरिब की नमाज अव्वल वक्त सितारे निकलने से पहले, सबका हक अदा करना, सबका एहसास करना और माल गरीबों में तकसीम करना, रिश्तेदारों से दूरी नहीं गुर्बत बना के रखना, उन रिश्तेदारों ने जिन्होंने हमसे खताएं की हैं, जिन्होंने हम पर ज्यादतियां की हैं, उनको माफ कर देना, उनको बहल कर देना, उनको कलेजे से लगा लेना, गरीबों के साथ मुहब्बत से पेश आना और इस बात को याद रखना, अगर आज हम टूटे हुए रिश्ते बना रहे हैं तो कल खुदा बंदे आलम हमारे टूटे हुए दिलों को बनाएगा। अगर हम गरीबों पर एहसान कर रहे हैं तो आज हमारे और गरीबों के दरमियान कितना भी फर्क हो, लेकिन कयामत में हमारी गुर्बत होगी जो काबिल बयान नहीं होगी, तो खुदा बंदे आलम कयामत में हमारी गुर्बत पर असर करेगा और वह हमारी फकीरी पर रहम करेगा। अगर हम चाहते हैं कि मैदान कयामत की फकीरी पर रहम किया जाए और वह हमारा रिश्ता अहले बैत से मजबूत हो, हम यहाँ फकीरों पर रहम करें, रिश्तेदारियों को कायम करें और माल खुदा के राह में खर्च करें, ताकि हमारे लिए आखरत का जखीरा हो सके और ईमान के रास्ते पर चलने की तौफीक नसीब हो सके। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।